आपके गाड़ी के डोर भी खोलते या बंद करते टाइम आवाज आती है तो आपको ये काम जरूर करना है। डोर में एक स्टॉपर लगा होता है, उसको अच्छी तरह से ग्रीसिंग कर लेना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये करने से भी आपकी आवाज नहीं जा रही है तो ये डोर हिंज लगा होता है भाई हर डोर में, इसको आपको ऑयलिंग कर लेना है अच्छे से। इसका ग्रीस या ऑयल सूखने के बाद ये आवाज करने लगते हैं। उसके बाद आपके कैबिन के अंदर बाहर की बहुत ज्यादा आवाज आती है तो आपको एक कपड़ा लेके उसको ऑयल में भिगा लेना है थोड़ा सा, और ये जो डोर में रबर लगी होती है डोर बीडिंग, इसको लगा देना है अच्छी तरह से हर जगह पे ऑयल। समय के साथ ये जो रबर है वो सूख जाती है, इसकी वजह से आपको बाहर की नॉइज ज्यादा आती है। ये करने से आपकी जो डोर की रबर है प्रॉपर सील होगी और बाहर की नॉइज नहीं आएगी।